हेलो फ्रेंड्स, बारिश होने के बाद अभी थोड़ी बहुत पानी हो जाने के बाद अभी हल जोतना काम जो अभी शुरू हो चुका है, आप लोगों को थोड़ा दिखाता हूँ। दोस्तों, ये घास अभी मर जाने के बाद 15 दिन लगेगा तो मरने के लिए। मर जाने की घास जो ख़त्म हो जाने के बाद उसके बाद वाला प्रोसेसिंग काम जो काम होता है वो शुरू हो जाएगा।